हेलो दोस्तों, मैं हूं हासिम रजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ देख पा रहे होंगे पैशन एक्स प्रो है दोस्तों। ये i3s वाला वर्जन है। और यहाँ पर आपको दिखा दूँ कि गाड़ी में दिक्कत है। कस्टमर पहला टाइम हमारे पास आया है, पहले हमारे पास कभी काम नहीं करवाया दोस्तों। ये पहला टाइम हमारे पास आया है और इसका इंजन में साउंड है। तो गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर आपको बता देते हैं किस तरह का साउंड है वो हम आपको बताएंगे। गाड़ी को इस तरह से ऑन करेंगे और सेल्फ नहीं ले पा रहा है, बैटरी उतरा हुआ है, ठीक से हम यूज करेंगे। बंद पड़ जा रहा है गाड़ी, वापस स्टार्ट करेंगे। साउंड ये तरह से दोस्तों, उसका टर्निंग चेन साउंड है, यहाँ पर दिखा दें आप। सुनने में आ रहा होगा आपको इस तरह का साउंड है। सुनने में आ रहा होगा। गाड़ी को ऑफ कर देते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों इस तरह का साउंड है और इसका साउंड जो है हमारा टाइमिंग चेन से है दोस्तों। यहाँ पर दिखा दें आपको, टाइमिंग चेन में हमारा इशू है और साउंड आ रहा है दोस्तों। तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस ढक्कन को ओपन करेंगे और आपको लाइव बताएंगे कि टाइमिंग चेन में किस तरह का इशू है या नहीं। तो ये साइड में हम आएंगे यहाँ पर और यहाँ पर देख पा रहे हैं 10 नंबर बोल्ट रहता है इस जगह पे। तो इसको हम यहाँ पर ओपन कर लेंगे, बोल्टों को जो है हम ओपन करेंगे। तो दोस्तों इस जो खड़ा इंजन है इसमें साउंड आ जाता है। हमारा मैकेनिक भाई लोग परेशान रहते हैं, नया टाइमिंग चेन असेंबल करने के बाद भी वो साउंड नहीं जाता है। तो कम हो जाता है पर परफेक्ट तरह से जाता नहीं। किस तरह से करना है वो हम इस वीडियो में बताएंगे। तो यहाँ पर हम खोल चुके हैं इस जगह पर। यहाँ पर देख पा रहे हैं इस ढक्कन को हम खोल चुके हैं और यहाँ पर देख पा रहा होगा आपको पूरा तरह टाइमिंग चेन हमारा लूज है। इस तरह से हम आपको बताएं टीप आना की मदद से इस जगह पे आपको देखना है। यहाँ पर देख पा रहा होगा पूरा चेन जो है हमारा टाइमिंग चेन पूरा तरह से लूज है दोस्तों। तो साउंड करेगा ही। और यहाँ पर दिखा दें आपको कंडीशन टाइमिंग चेन का, तो लगता तो नहीं है, कटा हुआ है और इस तरह से पले। तो दोस्तों हम इसको ओपन करने से पहले क्या करेंगे, सबसे पहला रजिस्टर को हम ओपन करेंगे क्योंकि हमारे पास नया कस्टमर आया है और हो सकता है काम करवाया होगा, क्योंकि कहीं सर्विसिंग अभी हाल फिलहाल में करवाया था। बोल रहा था कि मोबिल पलटी नहीं करने बोल रहा है। तो मोबिल इसका कंडीशन में है दोस्तों, क्योंकि हाल फिलहाल डलवाया है और इसका आवाज़ का इशू था। तो प्रॉब्लम टाइमिंग चेन डलवाया है नहीं डलवाया है वो पता नहीं। पर दोस्तों इसको हम सबसे पहला जो है इसको हम ओपन करेंगे रजिस्टर को। तो रजिस्टर को डायरेक्टली ओपन करेंगे और आपको बताएंगे कि दिक्कत किस तरह की इसमें है। वाकई में हमारा टाइमिंग चेन ख़राब है, टाइमिंग चेन डालना पड़ेगा या हमारा रजिस्टर से प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। इसको हम खोल लेंगे 10 नंबर पाना की मदद से। तो यहाँ पर बोल्ट हमारा खुल चुका है और इस रजिस्टर को डायरेक्ट बाहर लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर आपको दिख पा रहा होगा रजिस्टर हमारा एकदम अंदर की ओर है, दिख पा रहा है दोस्तों। तो हमारा रजिस्टर में ही इशू है, रजिस्टर में ही प्रॉब्लम है, रजिस्टर से दिक्कत है। तो यहाँ पर बता दें इसका रजिस्टर से हमारा प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। तो इस रजिस्टर को हम ओपन करेंगे और हमारे चैनल में बहुत सारा वीडियो डाला हुआ है, या रजिस्टर के बारे में बहुत सारा वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों, वहाँ पर जाके आप देख सकते हैं। I'm screaming out loud. You can't break me down.
पा रहे होंगे। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे यहाँ पर इस तरह से देख पा रहे होंगे ये प्रॉपर तरह से वर्क कर रहा है हमारा, यहाँ पर दिख पा रहा होगा। और उसको इस तरह से झटका मार के भी चेक कर लेना, तो ये हमारा बराबर सही काम कर रहा है दोस्तों। ये हमारा परफेक्ट तरह से हो चुका है। एक बार और दिखा दें, यहाँ पर इस तरह देख पा रहे हैं। इसको छोड़ेंगे, ये ऊपर बाहर गया हुआ है तो पूरा टेंशन बना रहा है। इसको हम लगाते हैं गाड़ी के अंदर यहाँ पर। तो इसको लगाने से पहले इसको जो है इस तरह से हम टाइट करके इस तरह से फंसा देंगे। फंसाने के बाद जो है इसमें ये हमारा इसको भी लगाना ज़रूरी है क्योंकि लीकेज का इशू ना हो। तो ये पैकिंग को ज़रूर लगाए दोस्तों। इसमें बोल्ट को लगाएंगे और इसको हम टाइट करेंगे। तो इसमें बोल्ट को लगा लेंगे हम इस यहाँ पर, क्योंकि इसमें लगाएंगे दोस्तों तो दोनों साइड ये हमारा हो जाएगा कवर यहाँ पर। तरह से हल्का हल्का लगाना है, ज़्यादा भी नहीं देना है। और इस तरह से हमारा हो चुका है और इसको हम फिट करेंगे और लाइव दिखाएंगे आपको कि हमारा साउंड आवाज़ कर रहा है नहीं कर रहा है। तो दोस्तों जब इस तरह से हम इसको अंदर कर लेते हैं तो ये हमारा परफेक्ट तरह से वहाँ पर बैठ जाएगा। चलिए यहाँ बताते हैं, इस जगह पे फिट करेंगे यहाँ पर। इस तरह से इसको बैठा चुके हैं और दोनों बोल्ट जो है 10 नंबर का हमारा, ये दोनों बोल्ट को हम इसमें टाइट करेंगे और लाइव बताएंगे दोस्तों साउंड इसका ख़त्म हुआ नहीं हुआ, किस तरह का साउंड था वो आप सुन चुके हैं और अभी कैसा साउंड रहेगा वो भी हम आपको सुनाएंगे। तो दोस्तों काम करने के दौरान जो है सारा कुछ चेक करना पड़ता है, दिक्कत को देखना पड़ता है कहाँ से है, हमारा एडजस्टर से है, टाइमिंग चेन से है, वो हिसाब से काम करना पड़ता है। ये नया कस्टमर था दोस्तों, हमारे पास काम नहीं होता था, ये कहीं और काम कराता था दूसरे के पास। तो हमारे पास पहले टाइम आया है तो हम इसको चेक कर रहे हैं अपनी तरह की तरीक़े से। तो ये हम फंसा चुके हैं और इसको दोनों को हम टाइट कर देंगे यहाँ पर। तो देख पा रहे हैं पूरा तरह से टाइट हो चुका है। फिर वापस इसको हम चेक करेंगे एक बार। फुल टाइट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको जो है यहाँ पर पेचकस की मदद से इसको हम छुड़ा देंगे। जो अंदर के ओर फंसाए थे हम, इसको हम प्रॉपर तरह से छुड़ा देंगे यहाँ पर एडजस्टर को। इस तरह से और यहाँ हम चेक करेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं टाइमिंग चेन जो है हमारा टाइट हो चुका है इस जगह पे। तो दोस्तों इसको हम लगा चुके हैं और इसका जो बोल्ट है बाहर वाला जो स्क्रू होता है इसको भी फंसा देंगे क्योंकि हमारा ऑयल यहाँ से लीक ना करे। तो इसको भी हम लगा देते हैं इस तरह से यहाँ पर। तो जो चीज़ भी लगाएं दोस्तों उसको मुकम्मल करके रखें क्योंकि बाद में वो लूज छूट जाता है। तो पूरा टाइट करें, खोलने की ज़रूरत पड़े तो वापस खोला जाएगा। तो यहाँ पर हमारा देख पा रहे हो टाइमिंग चेन अब जो टाइट हो चुका है, वापस चेक करा दें यहाँ से। यहाँ पर देख पा रहे हैं टाइमिंग चेन हमारा गरारी के साथ में चलता है दोस्तों, ज़रा सा पले नहीं। और इस ढक्कन को हम टाइट करते हैं यहाँ पर। 10 नंबर बोल्ट जो उधर से खोले हैं और इसको हम लगा लेते हैं यहाँ पर दोस्तों। इस तरह इसको लगा चुके हैं, ये साइड से हम फंसा चुके हैं और इसको हम 10 नंबर टिपाना की मदद से टाइट करेंगे। यहाँ ये जो है इसको टाइट कर लेंगे बोल्ट को। तो इसको हिसाब से टाइट करना है दोस्तों, ज़्यादा टाइट नहीं करना है नहीं तो ढक्कन टूटने का चांस रहेगा। और उसके बाद ये प्लग केब को हम लगा देंगे और लाइव बताएंगे आपको कि हमारा गाड़ी में साउंड कैसा है। और आप खुद बताइए कमेंट करके दोस्तों कि साउंड पहले कैसा था और अभी कैसा है। तो चलिए बिना देरी किए हुए गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर चाबी को ऑन करेंगे इस तरह से। और गाड़ी में तो सेल्फ ले नहीं पा रहा है, बैटरी हमारा इशू है। तो किक से हम स्टार्ट करेंगे इस तरह से। साउंड हम सुनाएंगे आप। पहले का साउंड कैसा था अभी कैसा साउंड है दोस्तों आपको बताना है कमेंट करके। तो यहाँ पर साउंड सुना दे आपको।
एकदम स्मूथली हो गया है दोस्तों, कोई तरह का इशू नहीं है, कोई आवाज़ नहीं, इसमें कोई साउंड नहीं। तो काम इसमें हम क्या किए आप लोग देख पाए होंगे कि दोस्तों ना हम टाइमिंग चेन डाले, कुछ भी नहीं किए। इसको बस थोड़ा सा प्रॉब्लम था हमारा, ये जो टेंशनर होता है, ये टाइमिंग चेन एडजस्टर, उसमें दिक्कत था दोस्तों, उस तरह से हमारा इशू हो रहा था। तो दोस्तों इस तरह से हमारा सुन पा रहे होंगे साउंड एकदम परफेक्ट तरह से हो चुका है। सामने से सुना दें आप, एकदम परफेक्ट हो चुका है इंजन दोस्तों, एकदम साइलेंट हो चुका है। तो गाड़ी को यहाँ पर हम ऑफ कर देते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम टेक्निकल वीडियो अपने चैनल में डालते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारा बेल आइकन ऑन करो दोस्तों, ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यहीं करते हैं एंड।